हजरत अली ने फरमाया, मोहताजी और गुर्बत 7 चीजों से आती है। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से। नंबर 2, खड़े होकर पानी पीने से। नंबर 3, मुंह से चराग बुझाने से। नंबर 4, आस्तीन या दामन से मुंह साफ करने से। नंबर 5, असर के बाद घर में झाड़ू देने से। नंबर 6, दांतों से नाखून तोड़ने से। नंबर 7, फजर की नमाज के बाद फौरन सोने से। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमें फॉलो करना ना भूलें। थैंक यू।